तो अब सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल में आज हम बात करने वाले अडवेंट 625 टेबलेट के बारे में अडवेंटा टेबलेट के यूजेस साइड इफेक्ट और सब कोज सबसे पहले जानते अडवेंट टेबलेट के यूजेस के बारे में अडवेंट 625 टेबलेट का इस्तमाल बैक्टरिया से होने वाले संकरमन के इलाज में किया जाता है त्रीट्मेंट औब बैक्टरियल इंफेक्शन्स अडवेंट 625 टेबलेट एक कॉंबिनेशन दवाय जिसमें दो अलग-अलग मेडिसीने जो की बैक्टरिया के खिलाप अमक्षी सिलिन की गतियुदियों को बढ़ाता है अडवेंट 625 टेबलेट का इस्तमाल विरियस टाइप आप बैक्टरियल इंफेक्शन्स में किया जाता है जैसे कान, ना, गल, यूरिनरी ट्रैक, स्किन, ज्वाइन, बोन में किया जाता है अब जानते एडवेंट टेबलेट के साइड इफेक्ट के बारे में इस दवासे होने वाले ज़्यादातर साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सला लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती और नियमी तुर्प से इसका से ओन करने से ये साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते है अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं ये अलक्षन बिगडने लगते हैं तो आपने डॉक्टर से सला ले अडवेंट के सामनने साइड इफेक जैसे उल्टी, मिचलियाना, डाइरिया दस्त जैसे लक्षेंशा मिले अब जानती अडवेंट टैबलेट का इस्तमाल कैसे करिया डूसिस के बारे में इसे साबुद निगले, इसे ना ही चबाए, ना ही कुछ ले और ना ही तोड़े अडवेंट 625 टैबलेट को बोजन के साथ लेना सबसे बहितर होता है अब जानते अडवेंट टैबलेट किस प्रकार काम करता है अडवेंट 625 टैबलेट दो दवाव का मिशिरन ने अमोक्सिसलीन एंड क्लियाउनिक एसिड अमोक्सिसलीन एक एंटिबाइटिक होता है यो बैक्तिरिया के प्रोटिक कवरिंग के निर्मान को रोक कर काम करता है जो बैक्तिरिया के जीवित रहनी के लिए अवश्यक होते है वही क्लियाउनिक एसिड बिटा इनिबिटर होता है जो कि रेजिस्टन को घटाता है और बैक्तिरिया के खिलापा मोक्सिसलीन की गतिविद्यों को बढ़ाता है अब जानते ही से उच करने के लिए कुछ खास टिप्स के बारे में दस्त एक दुश्परिनाओं की तरह हो सकता है अडवेंट 625 ट्याबलीट के साथ प्रोबाटिक लेने से मदद मिल सकती है अपने डॉक्टर से बात करें यदि आपके मल में खुन आ रहा है या पीट में एठन मैसुस हो रही है अगर इसे लेने से आपको खुजली रियास चेरे गले जीब पर सुजन या सास लेने में कठनाई लगे तो अडवेंटा 625 ट्याबलीट लेना तुरंद बंद कर दे और डॉक्टर को बताएए जान करें आपको कईसी लगी दोस्तो अच्छी लगी हो तो युडियो को लाइक और चानल को सब्सक्राइब करना न भूले अन्तक दिखने के लिए धन्यवाद दोस्तो जय हिन दोस्तो